आज काम की बात उन लोगों के लिए जिन्हें खांसी की परेशानी बनी हुई है। 10 से 12 बड़ी इलायची के दाने निकाल लें और तवे पर सेक कर कूट पीस कर चूर्ण बना लें। चूर्ण की 3 खुराक बराबर मात्रा में लेकर बना लें। सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम एक एक खुराक शहद में मिलाकर चाट लें और चाटने के बाद 1 घंटा तक पानी न पिएं। खांसी चलना बंद हो जाएगी। ज़रूरतमंदों को शेयर करें। अधिक जानकारी पाने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। धन्यवाद।